गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे चैप्टर 6। क्या पढ़ेंगे? चैप्टर 6 क्या है? साउंड ऑफ ओ। क्या है चैप्टर 6 में? साउंड ऑफ ओ। साउंड ऑफ ओ। ओके, तो आज हम क्या पढ़ेंगे? साउंड ऑफ ओ। क्या पढ़ेंगे? साउंड ऑफ ओ। जब हम साउंड ऑफ ओ वाले वर्ड्स को स्पीक करते हैं तो इसमें साउंड किसका आता है? ओ का आता है। किसका आता है साउंड? ओ का आता है। ओके, तो आज हम क्या पढ़ेंगे? साउंड ऑफ ओ। क्या पढ़ेंगे? साउंड ऑफ ओ। जब हम इनके वर्ड्स को स्पीक करेंगे तो किसका साउंड आएगा? ओ का। किसका आएगा? ओ का। ओके, कल हमने क्या पढ़ा था? साउंड ऑफ आई। क्या पढ़ा था? आई। उसमें किसका साउंड आ रहा था? ई का। किसका आ रहा था? ई का। ओके, और इसमें किसका आएगा? ओ का। किसका आएगा? ओ का। ये क्या है? एल ओ जी लोग। एल ओ जी लोग। डी ओ जी डॉग। डी ओ जी डॉग। बी ओ एक्स बॉक्स। बी ओ एक्स बॉक्स। किसका आ रहा है? ओ का। एल ओ जी लोग। डी ओ जी डॉग। बी ओ एक्स बॉक्स। टी ओ पी टॉप। टी ओ पी टॉप। बी ओ वाई बॉय। बी ओ वाई बॉय। किसका साउंड आ रहा है? ओ का। लोग। एल ओ जी लोग। डी ओ जी डॉग। बी ओ एक्स बॉक्स। टी ओ पी टॉप। बी ओ वाई बॉय। बी ओ वाई बॉय। टी ओ वाई टॉय। टी ओ वाई टॉय। सी ओ टी कोट। सी ओ टी कोट। डी ओ जी डॉग। डी ओ जी डॉग। एल ओ जी लोग। एल ओ जी लोग। एच ओ टी होट। एच ओ टी होट। पी ओ टी पोट। पी ओ टी पोट। एच ओ टी होट। पी ओ टी पोट। सी ओ पी कोप। एच ओ पी होप। सी ओ पी कोप। एच ओ पी होप। डी ओ जी डॉग। एल ओ जी लोग। एच ओ टी हॉट। पी ओ टी पोट। साउंड किसका आ रहा है? ओ का। किसका आ रहा है साउंड? ओ का। सी ओ पी कोप। एच ओ पी होप। बी ओ वाई बॉय। बी ओ वाई बॉय। टी ओ वाई टॉय। टी ओ वाई टॉय। बी ओ एक्स बॉक्स। बी ओ एक्स बॉक्स। एफ ओ एक्स फॉक्स। एफ ओ एक्स फॉक्स। किसका आ रहा है साउंड? ओ का। किसका आ रहा है? ओ का। रिपीट अगेन। एल ओ जी लॉग। डी ओ जी डॉग। बी ओ एक्स बॉक्स। टी ओ पी टॉप। बी ओ वाई बॉय। टी ओ वाई टॉय। सी ओ टी कोट। डी ओ जी डॉग। एल ओ जी लॉग। एच ओ टी हॉट। पी ओ टी पोट। सी ओ पी कोप। एच ओ पी होप। बी ओ वाई बॉय। टी ओ वाई टॉय। बी ओ एक्स बॉक्स। एफ ओ एक्स फॉक्स। एफ ओ एक्स फॉक्स। तो जब हम इनको स्पीक कर रहे हैं तो इसमें साउंड किसका आ रहा है? इसमें साउंड ओ का आ रहा है। किसका आ रहा है? ओ का। बॉय, टॉय, डॉग, बॉक्स, फॉक्स। किसका आ रहा है? ओ का साउंड आ रहा है। जब हम साउंड ऑफ ओ वाले वर्ड्स को स्पीक करेंगे तो इसमें साउंड किसका आएगा? इसमें साउंड ओ का आएगा। किसका आएगा? ओ का आएगा। ओके, तो जब आप साउंड ऑफ ओ वाले वर्ड्स को स्पीक करोगे तो इसमें साउंड किसका निकलेगा? ओ का निकलेगा। किसका निकलेगा? ओ का निकलेगा। ओके, तो क्या करना है आज आपको? आज आपको अपने घर पे साउंड ऑफ ओ वाले वर्ड्स को अच्छे से स्पीक करने हैं।
क्या करने हैं, स्पीक करने हैं। क्या करने हैं, स्पीक करने हैं। और आपको ये देखना है कि इसमें साउंड किसका आ रहा है, इसमें साउंड किसका निकल रहा है। ओके, क्या देखना है, इसमें साउंड किसका आ रहा है, साउंड किसका निकल रहा है। ओके ओके बच्चों, तो आपको इनको अच्छे से बार बार स्पीक करना है। क्या करना है, अच्छे से बार बार स्पीक करना है। ओके बच्चों, ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आज आपको साउंड ऑफ ओ वाले वर्ड्स को अच्छे से स्पीक करने हैं और आपको ये देखना है कि इसमें साउंड किसका आ रहा है, साउंड किसका निकल रहा है। जब हम इसको बोल रहे हैं तो इसमें साउंड किसका आ रहा है, तो आपको इनको बार बार प्रैक्टिस करनी है बोलने की। क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। ओके ओके बच्चों, ओके, थैंक यू बच्चों।